अस्सलाम वालेकुम जी। जी दोस्तों, चवाई हो रही गावां की। जी ठीक ठाक मैं साहब, तुम सुनाओ। मक्खी बहुत ज़्यादा यार। दीदा वालेकुम सलाम जी। आज 2 झोटियां की फर्स्ट टाइमर ने। जी मझ जी ये तकरीबन मेरे ख्याल नाल 8 मिक्स हुआ जी।
मोहम्मद काजम अली साहब वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया जी। इस टाइम जी आ भी ज़रा टाइम देईदा फार्म ते, अगर टाइम मौका मिलता हो तो माल तो रख जाओ। दोस्तों का शौक जेह्ड़े मोस्टली फार्म वो कंट्री च उनका शौक पूरा करा देते जी। जी अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक ठाक, तुम सुनाओ ਤੁਹਾਡਾ ਕੀ ਹਾਲ है जी? बच्चा लिया वे था मैं जनाब डेयरी फार्म, मेरा फार्म जी मंडी बहाउद्दीन दा गुजरात साइड तो आई है। तो मंडी स्टार्टिंग में पहला पिंड है, पहले यूनिकॉर्न सिंह है मेन रोड पर। Ada mungkin dia biasa ada. Kenal ni. Dia biasa.